तब बतख मॉल में गिर गया, जिससे इसके ऊपर एक गायब कर देने वाली दवा गिर जाती है। दुकान का मालिक गिद्ध बतख को आधा देखकर चौंक जाता है। गिद्ध सोचने लगा कि अब सीआईडी वाले कहेंगे कि तुम्हें तो फांसी होगी। गिद्ध बतख को झाड़ू से बेसमेंट में डाल देता है। बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का। बतख बेसमेंट से झांकने लगा तो लेकिन ये साला कर क्या रहे हैं? बतख ने देखा कि गिद्ध मीट के ऊपर लोहा रखकर उसका वजन बढ़ा देता है। बतख गिद्ध का सारा घपलेबाजी वाला कांड समझ जाता है। ओ भाई ये क्या है? बतख ने ये भी देखा कि कैसे गिद्ध मीट में हवा भरकर उसे बड़ा बना देता है। तेरा तो गेम बचा। बतख इनविजिबल कर देने वाला दवा अपने पूरे शरीर पर लगा लेता है। गया कहाँ? बतख गिद्ध में ही पंप लगाकर इसे फुला देता है। गिद्ध समझ गया कि ये वही बतख है और फिर